أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقتلوا وہ بھی ہماری زبان میں استعمال ہونے والا کلمہ اور کے معنی میں لا نفی بھی کرتا ہے منع بھی کرتا ہے بار بار آنے والا بھی کلمہ ہے یہ تقتلو کلمے کے شروع میں تا لگ گیا یہ تو مخاطب کی علامت ہے اور آخر پہ واو الف ہے یہ جمع کی علامت ہوگی باقی تو ہماری زبان کا کلمہ قتل رہ گیا قاتلا اس نے قتل کیا یقتلو وہ قتل کرتا ہے یا کرے گا اور تقتلو تم قتل کرتے ہو یا کرو گے اور لا تقتلو تم سب قتل نہ کرنا واو الف جمع کی علامت ہے النفس النفس الف لام کر دیا خاص کرنے کے لیے النفس وہ خاص نفس یعنی جتنے جانیں اللہ نے بنائی ہیں وہ ساری کی ساری ان کو قتل نہ کرنا کلمہ نفس استعمال کیا ہے اس میں یہ نہیں کہا کہ انسان کی جان کسی کی جان کو بھی نہیں لے سکتے دیکھ اس سے زیادہ پرامن کوئی دین ہو سکتا ہے ولا تقتلوا النفس کسی بھی جان کو قتل نہ کرنا التی وہ حرم اللہ حرم جسے اللہ نے محترم ٹھہرا دیا ہے حرمت والا قرار دے دیا ہے مسجد الحرام کہتے ہیں نا حرمت والی مسجد اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں حرم جسے محترم ٹھہرا دیا ہے جس پر زیادتی کرنا حرام کر دیا ہے ولا تقتلوا النفس التي حرم الله جسے یہ حرام کرنے کا اختیار بھی کس کے پاس ہے جس نے اس با اختیار ہستی نے منع کر دیا الا سوائے اس کے بالحق کی سوائے حق کی بے کے ساتھ الحق حق کے ساتھ اردو کے سارے کلمات ہیں قتل نفس کا ارتکاب نہ کرو پورا جملہ اس میں آ گیا کہ کون سا نفس بنیادی طور پر تمہیں قتل کرنے کا اختیار ہے ہی نہیں قتل نفس کا ارتکاب نہ کرو جسے اللہ نے حرام کیا ہے جسے اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے جس پر زیادتی کرنا تمہارے لیے منع کر دیا مگر حق کے ساتھ الا بالحق کی سوائے حق کے ساتھ اور حق بتانے کا اختیار کس کے پاس ہے جس نے انسانوں کو بنایا جس نے مخلوقات کو بنایا انہوں نے زندگی کیسے گزارنی ہے یہ گزارنے کا اختیار جو دیا ہے وہ اللہ نے اصولوں کے تحت دیا ہے اس خالق نے خود بتایا ہے کہ تم نے اپنی زندگی کو کس طرح گزارنا ہے جس طرح وہ کہے جب کہے گا قتل کرنا تو کریں گے اور جب نہیں کہے گا وہاں کے لیے حرمت آ گئی اب جانوں کی حرمت ہے اب قتل نہیں کر سکتے انہ لا ومن قتل وہ کے معنی قتل کا کلمہ تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے مضارے کی علامت نہ لگی ہو تو پکی بات ہے کہ وہ ماضی ہے قتل کا کلمہ تو ہے لیکن کاف کے اوپر پیش آ گئی دوسرے کے نیچے حرف کے نیچے زیر آ گئی قتل اگر ایسی صورتحال ہو جائے تو یہ ماضی مجھول ہوتا ہے اگر مضارع ہوتا
तो युग तालुआ था, ये शुरू में लगी होती और ता के ऊपर जबर आ जाती। हमने पढ़ा था कि अगर पहले के ऊपर पेश दूसरे के नीचे जेर आ जाए तो ये माजी मजहूल होता है, मारूफ नहीं रहता। वमन कुतिला, जो कत्ल किया गया, मजलूमन, मजलूम का कलमा भी उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, किसी जालिम ने किसी को कत्ल कर दिया यानी वो मजलूम हो गया, फ़कद फ़कद यकीनन, जालना जाला बनाया, उर्दू में इस्तेमाल होने वाला कलमा जालसाजी, जालना हमने बना दिया, ली वली ही लाम के लिए, वली सरप्रस्त, ली वली ही उसके वली के लिए हमने बना दिया, सुल्तानन उसे बाख्तियार बना दिया। अब कत्ल का बदला लेने का इख्तियार उसको दे दिया। फला युसरिफ, तो ये जिसको बाख्तियार बनाया है, फला युसरिफ फा पस ला नहीं, युसरिफ ना इसराफ करे, ये तो फिर मुजारे की इलामत और इसराफ का कलमा उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। हद से बढ़ जाना, और हद से ना कोई बढ़े, फिल कत्ली कत्ल करने में, कत्ल के बदले में कत्ल तो कर सकते हो लेकिन हद नहीं बढ़ सकते। इन्ना हु, इन्ना हु बेशक है वो, काना है, मंसूरा वो मदद किया गया हुआ है। अब यहाँ पे बात को छोड़ दिया, ये नहीं बताया कि मदद कौन करेगा, क्योंकि अभी इस्लामी हुकूमत नहीं बनी थी, ये मदीना की हुकूमत बनने से पहले की बात है। ये बात तो सच है कि अल्लाह ने वली को इख्तियार दिया, इससे ये बात भी साबित हो गई कि हुकूमत का इसमें दखल नहीं है, ये वली का ही इख्तियार है, किसी और का नहीं। सुलह कर लेना, सुलह ना करना, ये इख्तियार सारे का सारा वली के पास है, किसी और के पास नहीं। अब कौन मदद करेगा इसको हम पढ़ते हैं, आगाज़ करके देखते हैं कि किस किस जान को कत्ल करने का हक दिया है। जो उसके अलावा कत्ल करेगा तो फिर उसका कानून आ जाएगा कि उसके लिए क्या असूल है। वला तक्तुलू अन्नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, अलहक ने, उस खालिक ने जितनी जानें बनाई हैं उनको कत्ल करना तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है, मना कर दिया। ला तक्तुलू, मत करना, जान को तल्फ न करना, इल्ला सवाए उसके बिलहक़ी, हक के साथ। अब जानों के अंदर भी अगर कोई जानवर कोई रींगने वाला कीड़ा, जी नफ्स, वो जान तो है, मुहतरम है, अगर इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा रहा तो उसको कत्ल नहीं कर सकते। इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचा रहा तो उसे कत्ल नहीं कर सकते। जो इंसान को नुकसान पहुंचा दे, जो इंसान को तकलीफ दे, ये सारी चीज़ें जो इंसान के अलावा इस्लाम इंसान की खिदमत के लिए अल्लाह ने बनाई, अपने उस काज को छोड़ के दूसरा काम करने लगे तो उसको कत्ल कर दो, उसको मारना जायज़ हो, बल्कि हुक्म है। नमाज में सांप बिच्छू इस तरह की कोई चीज़ आ जाए तो नमाज को जारी रखना ज़रूरी नहीं है, उसको मारना पहले ज़रूरी है।
हाँ, इंसानों के अंदर सारी जाने मुहतरम हैं इल्ला बिल हक की, सवाए हक के साथ। ये हक अल्लाह जल्ला शानहु ने सिर्फ 5 जगह पर दिया है कि इंसान कत्ल कर सकता है। एक इंसान दूसरे इंसान को कत्ल कर सकता है, 5 हकूक हैं, और ये कत्ल करने की आगे उसके अदाब भी। मैंने जिस तरह आगाज़ में भी अर्ज़ किया कि इस्लाम का मूड जो है वो तो ये है कि अमन के साथ रहना है। खुद इंसान का कलमा जो अल्लाह ने बनाकर भेजा है वो उनसियत से निकला है, मोहब्बत से निकला है। इंसान की तबाह के अंदर अल्लाह ने रखा है कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ रहना है। किसी इंसान को लोगों से काट कर कैदत तन्हाई में रख दिया जाए तो ये सबसे बड़ी सजा होती, क्योंकि उसकी फितरत के खिलाफ काम हो गया। दुनिया में आता है तो पहले उसकी माँ और बाप होते हैं, चचा ताया मामू फूफो खाला, एक उनसियत का सैलाब होता है जिसके अंदर वो परवान चढ़ता। ये अल्लाह ने पहले से निज़ाम बना रखा, ये मोहब्बत है। ये मोहब्बत के साथ ही रह सकता है, नफ़रतों से नहीं जी सकता, दुश्मनियों से नहीं जी सकता, उसकी अपनी ज़िंदगी इबरतनाक हो जाती। तो उनसियत से रहना है, माहौल को पुरअमन रखना है, लेकिन किसी के दीदों का पानी मर जाए, ना उसे अल्लाह की हया रहे, ना इंसानों की हया रहे, उसके दीदों का पानी मर जाए और वो अपने ही जैसे किसी इंसान को कत्ल कर दे, तो अल्लाह कहते हैं कि अब वो जो हक था वो तुम पे लाजम हो गया, अब इसको कत्ल करना है। कत्ल के बदले में कत्ल होगा। जब इस्लामी हुकूमत बन गई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील से बता दिया, और इसके अंदर भी आ गया कि ये इख्तियार वली का है, सरप्रस्त का है, हुकूमत का नहीं है। वो चाहे तो कत्ल को माफ़ कर दे, चाहे तो दियत ले ले, मुआवजा ले ले, और चाहे तो कत्ल कर दे। लेकिन कत्ल वो खुद नहीं कर सकता, सुल्तान बनाया है लेकिन कत्ल नहीं कर सकता। इस्लामी हुकूमत बनी तो उसके आदाब बता दिए कि तुम्हारे बाप, तुम्हारे भाई, तुम्हारे किसी बेटे अजीज को किसी ने कत्ल किया है, तुम उसके वली हो, तुम्हें तुम बाख्तियार हो, बदला ले सकते हो, लेकिन तुम सिर्फ हुकूमत को शिकायत करोगे, खुद नहीं बदला लोगे। अगर खुदा ना खास्ता अगर ऐसी सूरत हाल हो जाए तो फिर तो अमन बाकी रह जाएगा। हर ताकतवर बदला लेगा, कमज़ोर बदला ही नहीं ले सकेगा। कहा कि इख्तियार तुम्हारा ही है, लेकिन तुम सिर्फ हुकूमत को शिकायत करोगे कि फलां ने फलां को कत्ल कर दिया और मैं उसका वली हूँ, मुझे उसका बदला चाहिए। हुकूमत का सिर्फ इतना फ़र्ज है कि उस बंदे को पकड़े और अदालत में पेश करें, और पेश करते हुए ये पूरा इख्तियार दे कि वो अपनी सफाई में जो कहना चाहता है कहे, कहीं ऐसा ना हो कि किसी ने प्लानिंग के साथ उस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया हो। कभी वली को भी लोग बदला लेते हैं तो जज्बात में आके कोई गलत फैसला कर लेता है, कहीं इसका भी कोई इम्कान ना रहे। इंसान का नाजायज कत्ल किसी सूरत में भी गवारा नहीं। हाँ, हुकूमत का काम बदला लेना नहीं है, उसका काम सिर्फ इतना है कि उसको पकड़े और अदालत में पेश कर दे।
और अदालत में वो अपनी गवाहियां पेश करें दोनों तरफ के लोग। अगर तो गवाहान की वजह से साबित हो जाए कि ये कातिल नहीं है, चाहे किसी ने कहा हो कि ये कातिल है, उसे बरी किया जाएगा, उसे सजा नहीं दी जाएगी। लेकिन शहादतों की बुनियाद पर पता चलिए आदरे, ये शहादतों की बुनियाद है, हत्ता के जज ने अपनी आंखों से कत्ल होते हुए देखा हो तब भी कत्ल का यकीन नहीं कर सकता, क्योंकि कानून टूट जाता है। और हर कत्ल के ऊपर तो जज नहीं पहुंचा होगा ना, इसलिए उसका इख्तियार भी खत्म कर दिया इसमें से। उसने सिर्फ शहादतों की बुनियाद पर देखना है कि वाकई ए ने बी का कत्ल किया है। अगर शहादतों की बुनियाद पर साबित हो जाए कि वाकई इस शख्स ने इस शख्स को कत्ल किया है, तो फिर बस इतना है कि वो फैसला सुनाएगा, खुद सजा नहीं दे सकता। यह सजा देने का अल्टीमेटली इख्तियार जब अदालत फैसला सुना दे तो हुकूमत का है, वरना अगर इंसानों को आपस में दे दिया जाता तो हर ताकतवर हर कमजोर को खा जाता और लड़ाइयों का सिलसिला जारी रहता, जिस तरह पहले जमाने में हुआ करता था। तो इस्लाम तो अमन का दीन था ना, तो अमन वाले तो ये बर्दाश्त ना कर सकते, इसलिए अल्लाह ही को पता बेहतर था और ऐसा कानून बना दिया जिसकी वजह से चेक एंड बैलेंस भी हो गया कि झूठा इल्जाम तो नहीं है, और फिर वली के हाथ में भी नहीं दिया कत्ल करना, इसलिए कि अगर आज वली कमजोर है तो ताकतवर चौधरी को किस तरह कत्ल करेगा, उसके बस में नहीं है। ये हुकूमत की ताकत है, इसलिए कहा ना इन्ना हुकाना मंसूरा, हुकूमत का फर्ज है कि उसकी पूरी मदद करे। दूसरा हक, एक इंसान इंसानों के अंदर ही रहता हो, उनसियत और मोहब्बत और हया से ही रहता हो, लेकिन किसी वक्त किसी के दीदों का पानी मर जाए, ना अल्लाह की हया रहे ना बंदों की हया रहे, किसी की बहू बेटी किसी की बहन की असमत लूट ले, खुदा लगती कहिए इंसानों के अंदर रहने के काबिल रह गया? क्या इसको रजम करके मार दो अगर ये शादीशुदा है? अगर ये शादीशुदा है फिर भी इसने इस तरह की हरकत की है, ये इंसानों के अंदर रहने के काबिल नहीं रहा, फैसला तुमने नहीं करना, फैसला फिर भी अदालत ही करेगी और गवाहान की वजह से करेगी। ऐसे शख्स को उसका मुस्तहिक है कि वो इंसानों के अंदर ना रहने दिया जाए, इसको संसार कर दो, और अगर वो गैर शादीशुदा है तो फिर उसको सरेआम लोगों को बुलाकर कोड़े मारे जाए, 100 कोड़े लगाए जाए, और इसके अंदर कोई माफी नहीं होगी। इन कोड़ों के बाद शर्म हया वापस आए तो इंसानों के अंदर रहने के काबिल हो सकता है, इसको रहने दिया जाए। और शादीशुदा जिसके पास सारी चीजें मौजूद थी, बीवी मौजूद थी, उसके बावजूद उसने हरकत की है, इसके दीदों का पानी है ही नहीं, ना अल्लाह की शर्म, अल्लाह देख रहे हैं, फरिश्ते देख रहे हैं, उसे यकीन ही नहीं है। अगर यकीन हो कि अल्लाह मुझे डायरेक्ट ये हरकत करते देख रहा है, वो करेगा? उसका इनकार कर चुका है, कत्ल कर दो इसको। तीसरा बंदा वो जो हाईवे पे या किस तरह जान की धमकी देकर लूटता है, आम चोरी करता है तो उसके हाथ काटे जाएंगे,
जो गन पॉइंट पर घर में दाखिल होकर या बाहर कोई आदमी सफर कर रहा है तो उसने उनका अमन लूट लिया है। इस्लाम तो सरासर अमन का दीन है। जो ये अमन लूटता है, जो दहशतगर्दी करता है, ये जुमला आज की ज़बान में इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो दहशतगर्दी करता है वो लोगों के अमन का दुश्मन है। इसके अंदर भी दीदों का पानी मर गया है, लोगों की हया इसे बाकी ही नहीं रही, इसको भी कत्ल कर दो। और वो शख्स जब किसी मुल्क के अंदर हुकूमत ने लोगों को अमन दे रखा हो, लोग सुकून से रह रहे हों, उस हुकूमत को कोई सबूतास करना चाहे, उस हुकूमत को कोई तलपट करके दूसरा निज़ाम लाना चाहे, अमन के निज़ाम को छोड़कर जुल्म का निज़ाम लाना चाहे, अमन मिला हुआ है और वो अमन को तोड़कर उसकी बगावत करता है, तो ऐसे बागी की सजा भी मौत है कि इसके दीदों का पानी मर गया। जब लोगों को अमन मिला हुआ है हुकूमत के ज़रिए और तुम उसके खिलाफ काम कर रहे हो, अगर इसकी इजाज़त दे दे तो मुल्क के अंदर अनारकी पैदा हो जाए। तो पूरा अमन चाहता है अल्लाह। और आखिरी बात, पांचवी बात, कोई शख्स अगर मुसलमान होने का ऐलान करता है तो गोया वो लोगों को अपने इस अमल के ज़रिए ऐलान कर रहा है कि लोगों, अगर इस दुनिया और उस दुनिया की सलामती का बायस ये इस्लाम ना होता तो मैं क्यों कबूल करता। यही है ना, मैं कबूल कर रहा हूं कि ये दीन सरासर सलामती है, इसे कबूल कर रहा हूं। और अगर ईमान लाने के बाद वो इर्तदाद कर लेता है, वो वापस पलट जाता है, तो गोया अपने अमल के साथ लोगों को समझा रहा है कि अगर ये दीन अमन वाला दीन होता, सलामतियों वाला दीन होता तो मैं इसे क्यों छोड़ता। तो लोगों को भी तरगीब देता है कि अमन के दीन से निकल जाए। जो दीन के इसके दीदों का पानी रह गया, लोगों की इस दुनिया की भी और उस दुनिया की भी, अमन से उसे महरूम कर देना चाहता है, उसे ये अमन की नेमत छीनना चाहता है, इसके भी दीदों का पानी मर गया है, इसको भी कत्ल कर दो। इन पांच सूरतों के अलावा किसी इंसान को भी, किसी इंसान को कत्ल करने का कोई इख्तियार नहीं, चाहे वो हुकूमत हो। अभी इल्जाम हो तो सजा दी जा सकती है जब तक साबित ना हो जाए, हत्ता के इसके अंदर तो इतनी रिलैक्सेशन आई कि हज़रत अली करमुल्ला वजहू के ज़माने में पांच अफराद एक जगह बैठे ये फैसला कर रहे थे, उन्होंने फैसला कर लिया कि अली बिन अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन को शहीद कर देंगे। पुलिस के लोगों ने गिरफ्तार कर लिया, हुकूमतें विजिलेंट होती हैं, याद रहे, अगर वो विजिलेंसी उसकी नहीं है तो वो हुकूमत भी नहीं है। पता चल गया कि ये कत्ल करना चाहते हैं, उन्होंने पांचों अफराद को गिरफ्तार किया और लाके पेश कर दिया अमीरुल मोमिनीन के पास, कहा कि आप इसके कत्ल का हुक्म सादर फरमाएं। उनका ठीक, तुम बाहर जाओ, पांचों को कहा बैठ जाओ। क्या तुमने मुझे कत्ल करने का फैसला किया? उन्होंने कहा जी हाँ। उन्होंने क्यों? उन्होंने कहा हमने सुना है कि आपने ये कहा है। तो उन्होंने कहा अशक अल्लाह, मैंने तो ये नहीं कहा।
मेरा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो झूठ कहा है जिसने आपको बताया? तो उनका फिर हम माजरा चाहते। आपने कहा जाओ। जब बाहर जाने लगे तो पुलिस वाले तो बाहर ही खड़े थे, उन्होंने फिर पकड़ लिया। तो उन्होंने कहा कि अंदर ले आए और कहा कि अमीरुल मोमिनीन इसके कत्ल का फैसला फरमाइए। उन्होंने कहा मुझे बताओ कि ये कसास कब लिया जाता है इस्लामी कानून में? कहा कोई किसी को कत्ल कर दे उसके बदले में करते हैं। तो कहा मैं मकतूल हो चुका हूं कि अभी है ही हूं, अगर मैं जिंदा हूं तो फिर उसके बदले में कैसे कत्ल होगा, नहीं किया जा सकता। यह है अदल। वमन कुतिला मजलूमन, जो मजलूमी के साथ कत्ल कर दिया गया, जिसको नजायज कत्ल कर दिया गया, वो तौसुफ की भेंट हो, वो किसी मामले में झगड़ा हो गया और उसने दूसरे को कत्ल कर दिया, ये तो इख्तियार दिया ही नहीं था। अगर वाकई किसी ने किसी को कत्ल किया होता तब भी इख्तियार तुम्हारे पास नहीं था उसको कत्ल करने का। ये तो हुकूमत का प्रोसेस था कि वो अदालत में जाएगा, केस अदालत तो फैसला देगी और हुकूमत फिर सजा देगी, तुम्हें तो इख्तियार ही नहीं था, तुमने कैसे कर लिया? ये इख्तियार नहीं। हां वली को इख्तियार दिया तो उसके लिए कहा, मैंने अर्ज किया कि ये जब आयात नाजुल हुई थी अभी इस्लामी हुकूमत बनी नहीं थी, उसकी तैयारी हो रही थी, उसके अंदर भी कहा फला युसर फिल कत्ली, कत्ल के बदले में सिर्फ कत्ल हो सकता है, उसका मुसला नहीं हो सकता। मैं कोई बात समझा सका कि नहीं? ठीक है वो मुजरिम है, लेकिन उसकी आंख फोड़ना, उसके नाक को काटना, उसके कान को काटना, उसके अज़ा को काटना, इसका इख्तियार नहीं है। कत्ल के बदले में सिर्फ कत्ल, और वो तरीका भी बता दिया जिस तरह कत्ल करना है, किसी और तरीके से कत्ल नहीं किया जा सकता। कत्ल करते हुए भी इस बात का ख्याल रखा है कि कुंदाले से कत्ल ना किया जाए। तो जब दुश्मनी पड़ जाती है तो तलवार की बजाय दांतरियों से लोग कत्ल करते, मुसला करते हैं, लाश की तोहीन करते हैं। तुम्हारा इख्तियार सिर्फ कत्ल कर देने तक था, उससे आगे तुम्हारा इख्तियार नहीं। अब तुम मुजरिम हो चुके हो, उसकी भी सजा तुम्हें लेनी होगी। हां कातिल बहुत बड़ा आदमी है तो अमूमन उस जमाने में ऐसा भी होता था, कहे ठीक है बदला लेना है ना तो जान के बदले में एक जान ले लो, मैं एक गुलाम देता हूं इसको कत्ल कर दो। क्या नहीं, गुलाम जिसने कत्ल किया है सजा उसी को मिलेगी, हाथ से ना बढ़ना, ना मुजरिम बढ़े ना कसास लेने वाला बढ़े। मर्द ने कत्ल किया है तो लौंडी पेश कर दी, गुलाम पेश कर दिया, वो मुजरिम नहीं है। अगर हुकूमत तहकीक के बगैर उनको कत्ल कर देगी तो हुकूमत मुजरिम हो। अल्टीमेटली सारा काम हुकूमत के जिम्मे है अमन को कायम करना। हजरात आपके यहां भी कत्ल ही ना होते अब जी, और किराए के कातिल भी मिल जाते हैं। अगर एक कातिल को इस तरह लोगों के सामने सजा हो जाती, उसकी लाश लटकी होती, उसका गर्दन काट दी होती, फिर भी कत्ल होते? बल्कि ना भी हो अगर इस्लामी तरीके से वैसे कत्ल कर दिया जाए, कत्ल करने के उसे लाया जाए
और तुम माफ भी कर दो तो असरात उससे भी ज्यादा अच्छे पैदा हो जाते। तुम्हारा हक है कि तुम्हारे कातिल को कत्ल किया जाए, तुम्हारा हक है, लेकिन अगर कोई माफ कर दे। ये पिछले हफ्ते ही सऊदी अरब में एक वाकया हुआ, वहाँ कानून यह है कि जो वरसा होते हैं, लवाहिक होते हैं, वो बिल्कुल दाईं तरफ काजी के वो खड़े होते हैं, बाईं तरफ मुजरिम होता है और जल्लाद होता है, और काजी आखिरी वक्त भी पूछता है कि तुम्हारा इख्तियार है माफ़ करने का और तुम्हारा इख्तियार है सजा देने का, बोलो कौन सा इख्तियार लेते हो। तो वो तीन भाई थे, तीनों भाइयों में से पहले ने भी कहा हमने कत्ल का बदला कत्ल ही लेना है, दूसरे ने भी कहा कत्ल का बदला कत्ल ही लेना है, और तीसरे भाई ने आगे बढ़कर कहा नहीं मैं माफ करता हूं। मैं माफ करता हूं। अब ये तो हो नहीं सकता कि एक के कहने पे एक हिस्सा काट दिया जाए और दो के कहने पे बाकी हिस्सा रहने दिया, ऐसे तो नहीं हो सकता। काजी ने जो हाथ ऊपर था नीचे करता तो जलाद की तलवार चलती, उसने हाथ नीचे नहीं किया और जलाद को मना कर दी। अब ये नौजवान जो उसने कत्ल होना था वो उठा, उसने कहा कि मैंने आपके बाप को कत्ल किया और जिस फराखदिली के साथ, जिस हौसले के साथ मैं भी होता तो तुम्हें माफ़ ना करता, तुमने माफ़ किया है, आज के बाद मैं तुम्हारा भाई हूँ, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा, अपने घर वालों के साथ नहीं जाऊँगा। शिरोशिकार हो जाते हैं। अब ऐसे बंदे से तोको की जा सकती है कि वो अमन को खिलाफ करे? इसका मतलब दीदों का पानी अभी है। अब इंसानों की शर्म है। इन आयात को एक दफा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर।